बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व मान में होंगे। प्यारे दोस्तों, आपका भाई शाहदेब बात कर रहा हूँ डेरा गाज़ी ख़ान से। अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों, आज आपको शाहदेब गोट फार्म की तरफ से 10 बकरे दिखा रहा हूँ कुर्बानी 2025 के। अगर आप लोग माशाल्लाह से बिज़नेस करना चाहते हैं ना, तो मेरे भाई आप लोग ये बकरे परचेज़ करें और कुर्बानी के ऊपर आप लोग अपना बिज़नेस करें। अगर कुर्बानी भी करना चाहते हैं आप लोग, कुर्बानी भी इनके कर सकते हैं। ये मेरे फ्रंट कैमरे में आप लोग बकरे देख रहे हैं, माशाल्लाह से 6 बकरे इसके अंदर वीआईपी राजनपुरी हैं और 4 बकरे इसके अंदर मैंने आपको अब्लक प्रिंट के कलर वाले बकरे ऐड करके दिए हैं। बकरे बड़े खूबसूरत और प्यारे बकरे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से आपका दिल खुश होगा कि शाहदेब भाई आज आपने वाकई हमारा दिल खुश किया है। तो मेरे भाई रिक्वेस्ट करूँगा, आप लोगों ने हमारी वीडियो कंप्लीट देखनी है और इनकी प्राइस लाजमी सुननी है। आप लोग माशाल्लाह से सबकी वीडियो देखें। डेरा गाज़ी ख़ान में आपको पता है मैं वाहिद बंदा हूँ, आपको मोहम्मदपुर, राजनपुर, डेरा गाज़ी ख़ान हर मंडी की अपडेट देता हूँ। बकरे माशाल्लाह से बड़े साइज़ के निकाल रहे हैं क्योंकि आगे सर्दियाँ स्टार्ट होने वाली हैं। अभी खैर 1 महीने के बाद ही स्टार्ट होनी है, लेकिन हमने कहा अपने दोस्तों को बड़े और अच्छे बकरे देते हैं। तो अभी बाइक कैमरे से आपको जानवर दिखाता हूँ, वीडियो मेरी कंप्लीट देखनी है। प्यारे दोस्तों, बाइक कैमरे की वीडियो है, माशाल्लाह से आप लोग जानवर चेक कर सकते हैं। सारे के सारे खूबसूरत और ओरिजिनल जानवर हैं। इसके अंदर मेरे प्यारे दोस्तों ये 4 अब्लक प्रिंट के अंदर जानवर हैं और बाकी जो है ना ये सारे के सारे राजनपुरी हैं। एक एक करके आपको जानवर लाजमी दिखाऊंगा, इंशाल्लाह से आपको मज़ा आएगा। वीडियो मेरी कंप्लीट देखनी है मेरे प्यारे दोस्तों। ये वीडियो आपने आराम से देखनी है, तसल्ली से वीडियो देखेंगे, इंशाल्लाह से आपको मज़ा आएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, ना तो इनका 55 रेट है, ना 50 है, ना 45 है। बिल्कुल ही मुनासिब रेट दूंगा। जो खुश नसीब भाई होगा इंशाल्लाह से ये लाट आपको मिल जाएगी। ये 5 लाख वाली लाट का रेट आज आपको बिल्कुल ही मुनासिब रेट पे दूंगा। आज सिर्फ इसके अंदर सिंगू वाला एक बकरा है, बाकी सारे के सारे माशाल्लाह से मोने और ज़बरदस्त बकरे। आगे इनके फेस वगैरह और इनकी क्वालिटी और इनकी खूबसूरती आप लोग चेक करें मेरे भाई, सारे के सारे ज़बरदस्त हैं। अभी टाइम लेट है, मगरिब तक का टाइम था हमारे पास, वीडियो बना रहे थे, अभी अज़ानें भी होने वाली। इधर हो नजर यार, ये आप लोग बकरे चेक करें भाई। अब्लक प्रिंट के अंदर बकरे भी मैंने काफ़ी खूबसूरत बकरे ऐड करके दिए हैं। मैंने कहा अपने दोस्तों को अच्छी क्वालिटी वाला जानवर दिखाता हूँ ताकि आप लोग अच्छे से अच्छे जानवर लें और कुर्बानी इनकी अच्छी करें। हर बंदे की फरमाइश होती है कि यार बड़े से बड़ा बकरा तैयार हो, 4 मन, 3 मन, 2.5 मन का बकरा तैयार हो, जो कुर्बानी पे जाके माशाल्लाह से 2-2 लाख का, 2.5 लाख का, 1.5 लाख का बकरा बिके। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप इनको 1.5 लाख का भी ना बेचो, अल्हम्दुलिल्लाह से 2 लाख का ना बेचो, आप लोग इनको आराम से लाख का तो बेच सकते हो ना। लाख का नहीं बिकेगा तो आपका अल्हम्दुलिल्लाह से 90 का तो बिक जाएगा ना। लेकिन रेट कितना देने वाला हूँ, बिल्कुल ही मुनासिब रेट है। अभी 8 महीने पड़े हैं मेरे भाई, आपको बिल्कुल ही मुनासिब रेट दूंगा। ये 4,10,000 रुपये का रेट फाइनल होगा। इसके अंदर कार्गो अल्हम्दुलिल्लाह से पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है, लेकिन कार्गो के जो चार्जेस होंगे वो आप दोस्तों के अपने होंगे। चल यार, एक एक करके बकरा दिखा दोस्तों को। प्यारे दोस्तों, माशाल्लाह से ये नंबर 1 पे बकरा आ रहा है। बकरे की क्वालिटी और इसकी खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। अकेला अकेला बकरा आप लोग देखोगे कमो पेश मेरे प्यारे भाई, कमो पेश माशाल्लाह से 55,000 रुपये का है, लेकिन आपको निहायत ही मुनासिब रेट पे मिल रहा है। जो खुश नसीब भाई होगा इंशाल्लाह से आज इस लाट से फ़ायदा उठाएगा। रेट फाइनल होगा 4,10,000 रुपये के अंदर। इसके अंदर आपको मैं पहले बता रहा हूँ, अगर आप कहना शाहदेब भाई 1 रुपये की भी कमी करो, वो नहीं करूँगा। ये नंबर 1 पे आ रहा है मेरे प्यारे दोस्तों। अभी आपको 2 नंबर वाला दिखाता हूँ। ये मेरे प्यारे दोस्तों माशाल्लाह से नंबर 2 पे बकरा आ रहा है। बकरे की झालर देखें, इसका वज़न और इसका सीना और इसकी क्वालिटी देख लें। अलग अलग इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग सही माने में चीज़ों की क्वालिटी देखें और इसकी खूबसूरती चेक कर सकते हैं। 8-8 माह इनकी उम्र है मेरे भाई, बिल्कुल ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये मैं आपको करीब से दिखाऊँ, ये देखें, बहुत ही आला नस्ल की चीज़ है। ये आ रहा है नंबर 2 पे। अभी आपको 3 नंबर वाला दिखाता हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, माशाल्लाह से नंबर आ रहा है 3 पे। सारे डबल हड्डी वाले मोटे ताज़े बकरे मेरे भाई, हेल्दी बकरे हैं। आप लोग इनकी अपनी कुर्बानी करना चाहते हैं मेरे भाई, कुर्बानी तक आपका कितना खर्चा कर जाएंगे 8 महीने में? ज़्यादा से ज़्यादा 15,000, 20,000, 20 नहीं 25 कर जाएंगे, 30,000 भी कर ले मेरे भाई। आपको ये 41,000 में बकरा पड़ रहा है, ये 70 में पड़ेगा ना। लाख का आप नहीं बेच सकते तो अल्हम्दुलिल्लाह से इस कारोबार को करना ही छोड़ दो आप लोग मेरे भाई। आराम से आप 1,20,000, 1,30,000 का आराम से सेल कर सकते हो। मैं लोगों की तरह ये नहीं कहूँगा आपका ये बकरा 3-3 लाख का बिकेगा, 4-4 लाख का। नहीं मेरे भाई, झूठ बोलना हमारी आदत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग अच्छी चीज़ का जानवर लें और अच्छी रहनुमाई बंदे से हासिल करें जो अच्छा फार्मर हो, ताकि आपको अच्छे से अच्छे बकरे दें और आप लोग अच्छी डील कर सकें कुर्बानी के ऊपर। ये 3 पे आ रहा है, 4 पे ले जाए यार मेरे प्यारे व्यूअर्स। माशाल्लाह से ये बकरा आ रहा है नंबर 4 पे। 4 पे आ रहा है ना,
नंबर 4 पे बकरा आ रहा है। ये आप लोग बकरे सारे देखें मेरे भाई, सारे ही मोटे ताज़े और हेल्दी बकरे निकाल के लाए हूँ मेरे प्यारे दोस्तों। 10 जानवर हैं आप लोग कुर्बानी के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह ने चाहा आपके सामने कितना रेट बढ़ रहा है दिन ब दिन। आप इनको 20 लाख का नहीं सेल कर सकते, 15 का तो सेल करेंगे, 15 का ना करो आप 10 लाख के आराम से मेरे भाई ना सेल हुए तो वो हम आपसे लेंगे। लेकिन मेरे भाई आप लोग चीज़ की क्वालिटी और इसकी खूबसूरती देखें। ये 5 नंबर पे 4 पे आ रहा है। अभी आपको 2 बकरे और भी दिखाने, फिर 4 कलर वाले बकरे दिखाता हूँ। आप कहेंगे शादे भाई कलर वाले बकरों का रेट तो थोड़ा कम होता है। मेरे भाई उनका रेट कम है, लेकिन ये राजनपुरी वाले बकरे हैं, इनका मैंने एक साथ एस्टिमेट लगा के आप दोस्तों को बता दिया है ताकि आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह से दोनों इस पूरी लाट से फ़ायदा उठा सकें, अच्छी फ़ायदा उठा सकें। इसको ले जाए यार मेरे दोस्तों। माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 5 पे बकरा। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर लें। अलग अलग कोई दोस्त लेना चाहेगा 1 2 3 तो फिर उसका रेट थोड़ा डिफरेंस होगा। तो मेरे भाई ये आ रहा है नंबर 5 पे। अभी आपको 6 नंबर वाला दे देता हूँ बकरा। माशाल्लाह से मेरे भाई टाइगर बकरा आ रहा है नंबर 6 पे। तो वीडियो देखने में आप दोस्तों को मसला हो सकता है क्योंकि अंधेरा हो रहा है, धूप बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से मोबाइल का फ्लैश ऑन हो चुका है ना, इस वजह से। ये मेरे भाई आ रहा है नंबर 6 पे। बकरे का सीना देखें, बिल्कुल ही आला नस्ल की चीज़ है। अभी जो 6 राजनपुरी वाले दिखाए हैं ना आपको, वो सारे एक साथ दिखा देता हूँ ताकि आपको सही माने में पता चले 6 राजनपुरी कौन से वाले हैं इसके अंदर और कलर वाले कौन से हैं। अगर अलग लोगे राजनपुरी वाले बकरों का रेट फाइनल 45 होगा, जो भाई आपको उसका फाइनल रेट मिलेगा 38,000 के हिसाब से। ये रेट कितना बनता है आप लोगों ने कैलकुलेट लाजमी करना है। और मैंने जो आपको अलग रेट एक साथ रेट दिया है उसको भी आपने कैलकुलेट लाजमी करना है। अलग अलग प्राइस इनकी यही होगी। कलर वाले 38 के हिसाब से मिलेंगे, अगर राजनपुरी वाले लोग हैं ये 45,000 के हिसाब से फाइनल मिलेंगे। अच्छा दोस्तों माशाल्लाह से ये कलर वाले बकरे ये राजनपुरी 6 के 6 जानवर आप लोग चेक कर सकते हैं। सारे खूबसूरत रोड क्लास जानवर है माशाल्लाह से, डबल हड्डी के मोटे ताज़े बकरे। इनका 45 फाइनल होगा रेट। मैं आपको बता दूं मेरे भाई दोबारा भी, आप कहेंगे कमी पेशी करो शादे भाई, नहीं करूँगा कमी पेशी। बाकी 35 वाला मिले, 38 वाला मिले, 40 वाला मिले, इस तरह का बकरा तो मुझे बताना। अल्हम्दुलिल्लाह से हम आपको 2,000 3,000 प्रॉफिट देंगे, वो बकरा हम आपसे ले लेंगे। ये कलर वाले राजनपुरी वाले आप लोगों ने चेक कर लिए सारे के सारे 6 बकरे। अभी कलर वाले दिखा के फिर 10 का रेट आपको बता दिया है। 4,10,000 रुपये का रेट फाइनल होगा, इसके अंदर कमी पेशी नहीं होगी। ये आप लोग दोबारा आगे से भी जानवर चेक कर लें, सारे ज़बरदस्त है मेरे भाई, हेल्दी जानवर है और बिल्कुल एक्टिव है। दोस्तों माशाल्लाह से प्योर अबलग प्रिंट का बच्चा आ रहा है। बच्चे देखें, अबलग प्रिंट के अंदर मैंने डिफरेंट डिज़ाइन निकाला है। हर बंदा आपको अबलग प्रिंट का जानवर दिखाता है, लेकिन जिस तरह का मैं आपके लिए चुन के निकाल के लाता हूँ ना, इस तरह की चीज़ कोई देगा आपको। तो मेरे प्यारे दोस्तों माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 7 पे बकरा। 7 नंबर पे आ रहा है। तो अभी आपको 8 नंबर वाला दिखाता हूँ, 9 और 10 वाला, फिर पूरी लाट एक साथ दिखाता हूँ। कलर वाले लोग ये 38 के हिसाब से फाइनल होंगे, इसके अंदर कमी पेशी नहीं होगी, ये मैं आपको दोबारा भी बता दूँ। तो मेरे भाई माशाल्लाह से ये पीले कलर के अंदर आ रहा है, ब्लू कलर जिसे कहता है ना, माशाल्लाह से ये वो है। आप लोग चीज़ की क्वालिटी और इसकी खूबसूरती चेक कर सकते हैं, आला नस्ल की चीज़ है मेरे भाई। ये आ रहा है नंबर 8 पे आ रहा है ना, तो ये 8 नंबर पे आ रहा है। अभी आपको 9 और 10 वाला दिखाता हूँ। अभी बिल्कुल ही अंधेरा हो रहा है, समझ से काम बाहर है। वीडियो जैसी भी बने आप लोगों ने कोशिश करनी है, सपोर्ट और मोहब्बत करनी है। चल यार इसको भी। ये मगरिब की अजान हो रही है मेरे भाई, तो वीडियो का जल्दी जल्दी एंड करते हैं। तो ये 9 नंबर पे आ रहा है। 10 नंबर पे शेरा प्रिंट वाला दिखाता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त बच्चा है माशाल्लाह। लाजमी पढ़िएगा और कमेंट में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। ले यार 10 नंबर वाला ले यार। तो शेरा प्रिंट का बकरा आ रहा है मेरे भाई। आप लोग बकरे की क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर सकते हैं। अभी 10 के 10 जानवर एक साथ दिखाता हूँ, फिर वीडियो को यही एंड करते हैं। ये मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो के एंड में आप दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आज की हमारी वीडियो पसंद है, आपने हमारे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। इंशाल्लाह से हम आपके लिए मज़ीद अच्छी और नई वीडियो के साथ जल्दी हाजिर होंगे। थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।